राष्ट्रीय अध्यक्ष खासदार बॅरिस्टर असुद्दीन ओवीसी प्रदेश अध्यक्ष माननीय खासदार इम्तियाज जलील यांच्या मार्गदर्शनाखाली अहमदनगर एम आय एम यांच्या वतीनं जिल्हाधिकारी यांना निवेदन विशाळगड घटनेचे गांभीर्य लक्षात घेता या प्रकरणातील सत्य पडताळून पाहावे तसेच याबाबत घटनेची सखोल चौकशी करून दोषींवर कायदेशीर कारवाई करण्यात यावी गजापूर विशालगडमध्ये झालेली घटना निंदनीय आहे ज्यामध्ये अतिक्रमणाच्या नावाखाली विशेष करून मुस्लिम समाजाच्या धार्मिक स्थळांना मस्जिद दर्गा आणि धार्मिक पुस्तके पवित्र कुराण यांची विटंबना करण्यात आली आहे

विशालगढ़ और गजा इस जगहों पे जो हिंदू रक्षक और हिंदू संगठनों ने जो वहाँ पे अल्पसंख्यक समाजों को टारगेट बना के उनके घरों को अतिक्रमण है और दुकानों में अतिक्रमण है इसे बता के उनके घरों का नुकसान किया साथ ही साथ वहाँ पर दरगाह का और मस्जिद का भी नुकसान किया और मस्जिद को उन्होंने हथोड़े से और पूरा डिशे इसे तोड़ने की कोशिश की हाँ आप बोलो हम इसका निषेध करते हैं और आज हमने कलेक्टर साहब को कुछ प्रमुख मांगने की इसमें जो भी गुनेगार है उनके ऊपर यूपीए के अंतर्गत सबसे सब उनके कड़क कार्रवाई करने की करने के लिए उनको मांगनी की उनके साथ कुछ वहाँ पर गवर्नमेंट के अधिकारी पुलिस कर्मचारी उपस्थित थे उन्होंने भी वहाँ पे सिर्फ देखने की भूमिका रखी तो उनके ऊपर भी निलंबन किया जाए ऐसी भी हमने एक मांगनी की वहाँ पर जो अल्पसंख्यक समाज का नुकसान हुआ उस तो वो भी नुकसान भरपाई सरकार की तरफ से देने के लिए हमने उनसे कहा साथ ही साथ जिस लो जो लोग वहाँ पे जख्मी हुए उनको भी हर एक जन को एक पाँच पाँच लाख की सरकार की तरफ से महाराष्ट्र गवर्नमेंट की तरफ से मदद की जाने के लिए उनसे निवेदन दिया गया चार किलोमीटर पहले जो मस्जिद के ऊपर हमला किया गया हम सब मुस्लिम समाज की तरफ से अहमदनगर मुस्लिम समाज की तरफ से निषेध करते हैं और ये मस्जिद जो मस्जिद है ये 1400 साल पुरानी मस्जिद है ये मस्जिद को छत्रपति शिवाजी महाराज ने भी इसकी आदर और सम्मान के लिए इसको देनगी दिए उनके ज़माने में भी ये मस्जिद को कोई टच नहीं किया और ये छत्रपति शिवाजी महाराज के नाम पर ये नंगा नाच वहाँ पे जो किया गया हम इसका जाहिर निषेध करते और अल्पसंख्यक समाज को जो शासन की जिम्मेदारी है कि वो उसको प्रोटेक्ट करे, उसके मस्जिदों को उसके घरों को उनकी जानों मालों को प्रोटेक्ट करे। उसमें कहीं ना कहीं शासन इसमें फेल नज़र आ रहा है और अगर कभी ऐसा ही चलता रहा तो हमारे जो सबर का बांध अगर टूट गया तो हम भी इसका वैसे ही वही तरीके से जवाब देने की ताकत रखते हैं थैंक यू आज अहमदनगर अधिकारी में जिला अधिकारी साहब को हम मुलाकात करने के लिए आए थे जो अभी कुछ ही दिन पहले कोल्लापुर विशालगढ़ और गजापुर गांव में जो हादसा हुआ है जैसे धार्मिक स्थल पर हल्ला किया गया कुछ मुस्लिम अल्पसंख्यक लोगों पर हल्ला किया गया घरों की तोड़फोड़ की गई उसके निषेध में एक निवेदन देने को आए थे जिलाधिकारी साहब से हमने मुलाकात करके हमारे जो भी प्रमुख मांगने थे वो उनको बताएं जैसे यू कायदा इन ए पर लागू किए किया जाए और आने वाले जल्द से जल्द अधिवेशन बुलाकर मुस्लिम समाज के लिए संरक्षण कायदा बनाए इसके लिए हमने जिलाधिकारी साहब को निवेदन दिया है